أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عزيزان امام، آج مئی 1975 کی 4 تاریخ ہے اور درس قرآن کریم کا آغاز سورہ النحل کی 100 آیت سے ہو رہا ہے. 1/6/100. سابقہ آیت میں ایک بڑا اہم موضوع سامنے آیا تھا اور وہ یہ تھا کہ شیطان کسے کہتے ہیں، یہ کرتا کیا ہے، نتائج اس کے کیا ہوتے ہیں اور اس سے بچنے کی صورت کیا ہے. چند الفاظ میں دہرا دوں کہ قرآن کریم کی روح سے انسانی جذبات جب وہ ذریعہ خداوندی کے تابع نہ رہیں تو انہیں شیطان کہا جاتا ہے اور اسی کا نام ابلیس ہے. سائیکولوجیکلی علم نفس کی روح سے انسانی جذبات جب بے باک ہوتے ہیں تو وہ سرکش ہو جاتے ہیں، اور اس سرکشی میں جب وہ تباہی مچاتے ہیں تو اس کے بعد مایوسی طاری ہو جاتی ہے انسان سے. اگریسونیس اینڈ فرسٹریشن، کہتے ہیں کہ یہ ایک ہی چیز ہے، اس کے وہ ابتدا کے لیے ہے، یہ انتہا کے لیے. اور یہی وجہ ہے کہ قرآن کریم میں جب اس کی سرکشی کی کیفیت ہوتی ہے تو اسے شیطانہ سے تعبیر کیا ہے، شیطان بھڑک اٹھنے والی بات، اور جب اس کے پھر عواقب آتے ہیں سامنے تو پھر اسے ابلیس کہا ہے، مایوس ہونے والا. کہا یہ تھا کہ قصہ آدم کے تمثیلی انداز میں شیطان نے یہ کہا پھر خدا سے کہ اس مٹی کے مادے پہ تو ہم مجھ پہ ترجیح تو جی جا رہی ہے، چھوڑ دیجئے اسے اور مجھے اس ایرینا کے اندر، اس جنگاہ کے اندر بس اتنی سی ایشورنس چاہتا ہوں کہ ایسا نہ ہو جائے کہ جب میرا ہاتھ اس کے ٹینٹوے پہ پہنچے تو پھر تم میرا ٹینٹوا دبا دو. یہ تو برابر کی کشتی نہیں ہوگی، نواب میلا کے منظور ہے، جاؤ. اور اس نے کہا کہ اچھی بات ہے سرکار، آپ دیکھیے کہ میں اسے کس طرح تگنی کا ناچ نچواتا ہوں، انفرادی طور پہ بھی اور اجتماعی طور پہ بھی. پھر تم دیکھو میں کیا کچھ کرتا ہوں، کیا کیا عربی استعمال کرتا ہوں اس کے لیے، بساتے کا میں تو اسے خالی آوازوں سے مار دوں گا. پاپے گنڈے کی مشینری ایسی ایجاد کروں گا، گھر کے کونوں خدروں کے اندر بیٹھے ہوئے تھے ہیں، وہاں ان کو تباہ کر دوں گا. ذرا آن کیا انہوں نے ٹرانسسٹر، ذرا آن کیا انہوں نے ٹی وی، بے سوتے. تو جب اس طرح سے فضا ہموار ہو جاتی ہے تو پھر کہیں ضرورت پڑتی ہے کہ کوئی فوج کی بھی چڑھائی کر دی جائے، ورنہ مرنے والا تو فقط وار سے مر جاتا ہے، اور پھر فوجوں کی چڑھائی کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی. مشارکت پھر اموال، وہیں بیٹھا بیٹھا اپنی جگہ ایسی ایڈ دیا کروں گا فائنینشیل، ان کے مال میں اپنا مال ملایا کروں گا، نکل ہی نہیں سکیں گے اس جنگل. اور یہ ان کی موجودہ نسل کی کیفیت ہوگی، اور اس کے بعد جو آنے والی نسل ان کی اولاد کی ہوگی اس کو تو پوچھئے نہیں. ان میں تو اس قسم کی فحاشیاں پھیلاؤں گا، تعلیم کا ایسا نقشہ بدلوں گا، ایسی ٹینڈنسیز پیدا کروں گا ان کے اندر کہ شاید اس کے بعد پھر میری بھی ضرورت نہ رہے. وان کیا گیا تھا اسی لیے فائدہ کراتا قرآن فسٹ بل باؤ، ان سے کہا گیا تھا. اس سے بچنے کا طریقہ یہ ہے کہ جہاں بھی
पुरानी प्रोग्राम को लेके तुम उठो, हिफाजत खुदाबंदी के अंदर आ जाए। याद रखो ये जो चैलेंज इसने दिया है, ठीक है बड़ी कुवतें हैं इसके अंदर, इंसानी जज्बात के अंदर, ये तो वो भाप होती है जिससे इतना बड़ा इंजन चलता है। ये जितना इंसान काम करता है दुनिया में उसका जज्बा भरता है, सिर्फ ये उसकी कुवत जो है उसके पीछे वो सिर्फ जज्बात होते हैं, अकल तो तकदीर करती है सिर्फ। ये जो भाप स्ट्रीम है उसके अंदर ये जज्बात होते हैं बड़ी कुवत, लेकिन उसे कह दिया कि हाँ जो जी में आए तेरे करो, लेकिन उन लोगों पे तेरा कोई जादू नहीं चल सकेगा जो हमारे कानून की सदाकतों पे यकीन रखेंगे और इस पे उन्हें भरोसा होगा कामिल। यहाँ तक पिछली आयतों में आया था, बात यहाँ से उसी तसलसल में आगे शुरू होती है। पहले कहा था कि इन्नहु लैसा लहु सुल्तानुन अलल्लज़ीना आमनू, इन पे कोई गलबा नहीं होगा, इन्नहुमा सुल्तानुहु, गलबा किन लोगों पे होगा, गलबा होगा अलल्लज़ीना यतवल्लौनहु, दो कैटेगरीज आती हैं अज़ीज़ आने मान, ये यतवल्लौनहु, ये तवल्ला या वलीयन या विरायत जिसे कहते हैं वलायत बनके, बुनियादी माने तो करीब होने के होते हैं, इसी से इसके माने दोस्त के होते हैं, रफीक के होते हैं, और आगे जब चला जाए रफाकत या कुर्ब जो है दूसरी तरफ से ऐसा हो उसमें जज्बा हो गलबा तगल्लुब का, तो यहीं से ही माने मुस्ताली होना भी हो जाता है, इस्तिला भी हो जाता है, गलबा पाना भी माने इसके हो जाता है। कहा कि इसकी कैफियत ये होगी, यानी ये जो लफ्ज है मैंने अर्ज किया था ना कि ये तो ये अरबी मुबीन जो है ये बड़ी बुनियादी चीज है कुरान करीम की, जरा सा करीब हुआ थोड़ी सी इसको इजाजत दी जज्बात को इनकी तस्दीन के लिए, जरा सभी कानून खुदाबंदी से हटे तो उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता इसे कहते हैं अपने मोमेंटम से आप बढ़ जाती है एक चीज। वो जो आप साइकिल पे दो चार पांव जोर से मारने के बाद फिर आराम से बैठ जाते हैं, फिर पांव मारने की जरूरत नहीं होती और वो दो चार फरमान तो उसी जोर में ही चला जाता है, ये मोमेंटम का जोर कहलाता है। ये भी बड़ी कुवत होती है एक डायनेमिज्म में। तो वो कुर्ब जो है वह जरा सा करीब हुई है और थोड़ा इसी गफलत बढ़ती है उसमें, उसमें फिर वो मोमेंटम पैदा होता है, ये जिसे रफाकत आप कहते हैं। और यही वो चीज है कि आगे बढ़ जाए अगर यहां भी ना रोका जाए फिर वो मस्तौली हो जाता है। तो ये रोकना जो है ये गुरबा कुश्तन रोजे अफजल है। यही बात नहीं है कि नहीं कोई बात नहीं कुछ अरसे के बाद में हट जाएगी बात, होने दीजिए, होता ही है ऐसा ऐसी उम्र के अंदर, ठीक है गड़ा बड़ा हो जाएगा, अकल शूर आ जाएगा, खुद बहुत ठीक हो जाएगा, ये बड़ी गलत बात है। तो कुर्ब से ही ये इस पाली की मंजर आ जाती है, एक लफ्ज वलायत के अंदर ये सब कुछ पोशीदा है जीवन। इसीलिए कुरान करीम ने मोमिनीन की सिफात सूरह आराफ में है वो आसान में ये बताई है कि ये तो होता ही नहीं मोमिन के नजदीक के वो दानिश्ता कभी इस तरह शैतान को इनवाइट करे, कभी अगर घूमते घुमाते टायफा तुम, लफ्ज़ अजीब है, यूं ही घूमते घुमाते भी इसका ख्याल आ जाता है उनके जहन में तो वो क्या करते हैं, जिक्र वो फौरन कानून खुदाबंदी को सामने ले आते हैं, फायदा हो वो सुनो उनकी आंखें खुल जाती हैं, झटक के रख देते हैं, करीब नहीं आने देते। ये जो चीज है तवल्ला जिसे कहा जाता है, कुरान करीम ने यह कहा है कि मोमिन का वली भी खुदाई होता है। ये तो जब मैं वलायत पे आगे चल के आऊंगा जहां औलिया अल्लाह का जिक्र आता है वहां मैं अर्ज करूंगा तो कुरान की रूह से ये क्या है, ये कोई अलग तबका नहीं है कुरान के रूह से अरिया अल्लाह का, मोमिनीन ही तो कहा गया है, वो नहीं है कि मोमिन अलग होते हैं ये अरिया अल्लाह अलग होते हैं कोई।
अब आहिस्ता आहिस्ता तो हमारे यहाँ वो औलिया अल्लाह मोमिन तो एक रहा, आम इंसान भी नहीं रहते वो तो। बहरहाल वो तो वहां बात आएगी। कुरान करीम ने ये कहा है कि हक वलायत जो है, रफाकत जो है, कुरुब जो है, या तवल्लु की कैफियत जो है, ये सिर्फ खुदा के लिए, ये सिर्फ कवानीन खुदाबंदी है। अभी अर्ज करता हूं, दो एक आयते सूरह बकरा 2:256 256 पहली आयत में है, ला इकराह फिद्दीन कद तबय्यन अर्रुश्द मिन अल-गय फमन यकफुर बित्तागूत वयूमिन बिल्लाह फकद इस्तमसक बिल-उरवतिल वुस्का ला इन्फिसाम लहा वल्लाहु समीउन अलीम। सही रास्ता गलत रास्ता दोनों मुतबय्यिज होके सामने आ गए, जिसका जी चाहे इसे अख्तियार करे, जिसे जी चाहे उसे अख्तियार करे। ला इकराह फिद्दीन, किसी किस्म का इकराह इसके अंदर नहीं है। अब इसके लिए प्रोसेस ये है, तरीक ये है कि तागूत से तो इनकार, हर गैर खुदाबंदी, सरकश, कुवत, कानून, मसलक, नजरिया, वो तमाम तागूत के अंदर आ जाता है। यानी सरकशी अख्तियार करने वाला कानून खुदाबंदी से, उसकी मजाजी शक्ल या पैतर कोई भी क्यों ना हो, इससे इनकार करना, और उसके बाद यूमिन बिल्ला आता है। जब तक इन गैर कुरानी तसव्वुरात और ख्यालात और मुतअक्किदात और नजरियात और रसूमात और मनासिब को अलग न किया जाए जहन से, कुरान या खुदा आता ही नहीं है जहन के अंदर। वो जो उसने ये कहा है, वो तो कुरान की इस तरह तफसीर किए जाता है कि बयान नुक्ता तौहीद आ तो सकता है, तेरे दिमाग में बुत खाना हो तो क्या कहिए। वो जो चीज मशहूर है हमारे यहाँ तारीख में कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फतह मक्का के बाद भी आपने ये कहा, काबे में जाने के लिए तो कहा कि अंदर जो पहले बुत रखे हुए हैं उन तमाम को निकाल के बाहर फेंकिए। वो इसी की मजाजी शक्ल है। दिमाग के गुदकदा से जब तक ये ताहूती असनाम ना निकाले जाए, अल्लाह बहुत अजूर रहते हुए और कहना पहले किराएदार कद खाली निकाल लगाओ। आज आप भी यही कहते हैं, पहली शर्त ये होती है, कोई मकान आप खरीदते ही नहीं है उससे कोई किराएदार बैठा होते। नहीं यज फुर बिताबू, पहली शर्त ये है कि ये जितने इस किस्म के ख्याल हैं इनको छाट के अलग कीजिए, फिर यूमिन बिल्लाह आता। कहता ये जो कर ले फका दिस तम सा का बिल, ये है जिसने वो हुक्म सहारा थाम दिया कि जिसका टूटना तो एक तरफ, उसमें जिसे कहते हैं चटख भी नहीं होगी, त्रेड़ भी नहीं आएगी। और इसके बाद है अल्लाह वलीजीना आमनु, ये है वो जिनका वली अल्लाह होता है। एक तरफ ये कहा था ना कि शैतान का गलबा उन पे होता है जो उसकी वलायत अख्तियार कर लेते हैं। अल्लाह वलीजीना आमनु, ये खुदा की वलायत रफाकत जो है करती क्या है, जो खरीज हूं मेरा जुलमात इलम किस कदर जाने जिंदगी की तारीखियों से निकालकर रोशनी में ले आता है। ये इतना ही करता है, आगे उस रोशनी में हर शय को अपनी हकीकत से देखना, रोशनी करती क्या है, हर शय को उसकी हकीकत दिखा देती है, जो वो है वो दिखा देती है। तारीखी में इंसान रस्सी को सांप समझने लग जाता है, हो सकता है कि सांप को रस्सी ही समझ ले किसी वक्त। रोशनी करती यह है कि सांप को सांप और रस्सी को रस्सी दिखा देती है। वो जो एक मशहूर हदीस में दुआ है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, वो यही चीज है, बड़ी अजीम दुआ है कि या अल्लाह मैं सिर्फ ये चाहता हूं कि हर शय को मैं वो देखूं जो वो है। बड़ी अजीम चीज है अजीजा ने मान, जो है वो नजर आ जाए। इंसान तो मारा ही वहां जाता है जहां ये रस्सियों का सांप सांप को रस्सियां समझने लग जाती। कुरान खुदा की वलायत करती क्या है, तारीखियों से रोशनी में ले आती है। भाई इतना तो वो कर देती है, बाकी सारा काम इसको खुद करना होता है। वल्लज़ीना कफरू औलियाहुमुत्तागूत, जो इससे इनकार करते हैं
उनका ये दोस्त ये शैतान इब्लीस ताग़ूत हो जाता है। ये क्या करता है, युख्रिजूनहुम मिनन नूर इलज़ ज़ुलुमात, वो उन्हें रोशनी से तारीकी में ले आता है। अज़ीज़ान मन, क्या क्या अर्ज करूं इस कुरान के मुतल्लक, वाकई मुझे तो ये पागल कर देता है। कितनी जामियत है इन चीजों की, तफ़सील में आप खुद चले जाइए। ये है वो तारीख की रोशनी से तारीकी में आ जाने वाले, उलाए का सुहागुन, इन्हीं को तो अहले जहन्नम कहते हैं। पहली चीज यहां ये आई ना कि खुदा है वली, लिहाजा जिनका वली ये खुदा हो जाए वो रोशनी में होते हैं, इसलिए वो इसके फरेब में आ ही नहीं सकते। उन्हें पता होता है कि असल में ये चीज क्या है, ये फरेब ही तो देता है जी, तो इन पे गलबा आ ही नहीं सकता इसका, क्योंकि वो रोशनी में होती। पहली चीज तो ये बता, सवाल ये पैदा हुआ कि ये तो एक तजरीदी थी, थ्योरेटिकल सी बात आई सामने, एब्स्ट्रैक्ट शक्ल में बात आई, तो कुरान तो किसी चीज को ऐसा नहीं रहने देता कि आपके जहन के अंदर एक ख्याल हो, उसके बाद फिर आप उसकी तवजीहात करते चले जाएं, तावीलात करते चले जाएं, फिर मुझे तफसीर भी आती है, अपना मुद्दा कहिए, फिर ये भी कैफियत पैदा हो जाए। वो तो किसी चीज को भी इस शक्ल में नहीं रहने देते, कहता अमलन शक्ल उसकी क्या है, वक्तजाले का अंजल ना हो हुक्मन अरबियन 13/37, हमने इस कुरान को एक वाजिया फैसला कुन हकीकत बना के भेजा तुम्हारे पास, वला इन तबाता अहवाहुम बादा मा जाअक मिनल इल्म, और इस अल इल्म के आ जाने के बाद भी अगर आप इनके जज्बात का इत्तबा करते रहेंगे, वही इबलीस आ गया, वही शैतान आ गया। अब ये नजर आ गया कि इत्तबाए शैतानी या इबलीसी खत्म होती है अगर इत्तबाए कुरान करीम किया जाए, ये अमली शक्ल होगी खुदा के वली होने की। ये जो हुक्मन अरबियन है, ये कुरान करीम, ये किताबुल्लाह जो है, इसके इत्तबा से ये कैफियत पैदा होगी। अगर ये ना किया जाए, इसके बरस जज्बात ही का इत्तबा किया जाए, मालिक मिन अल्लाह मिन वली वला वाक, तो फिर खुदा की वलायत तुम्हें हासिल नहीं होता, और जब उसकी वलायत हासिल ना हो तो फिर कोई भी तुम्हें बचा नहीं सकता। कहा था कि फैजा करा तल कुरान फस्ताइज बिल्ला, जब कुरान के निजाम प्रोग्राम का ऐलान करो दुनिया के अंदर, इसको लेकर उठो तुम, तो याद रखो इंसानी जज्बात रास्ते में हायल हो जाएंगे। उसके लिए पहले से ये तय कर लो कि जो ही ये कोई चीज आएगी, फौरन तुम ले आओगे कुरान का कोई हुक्म फैसला अपने सामने कि मुझे क्या करना है। इस तरह से वो गालिब नहीं आएगा, गलबा वो पाएगा उन लोगों के ऊपर जो उसे पहले करीब होने देंगे, फिर रफीक बनेंगे, फिर दोस्तदारी होगी, और फिर वो गालिब आ जाएगा। तवल्लो, ये उन पर गालिब नहीं आएगा जो खुदा की वलायत हासिल कर लेंगे, और उसके माने हैं कि उसकी नाजिल करदा किताब जो है उसे अपनी जिंदगी के हर मामले में कौल फैसल हुक्मन माने। ये एक तो ये होगा। अब यहां तक ये कैफियत ये है कि वो उसका तवल्ला जो है, पहली चीज तो ये बताई अजीजा ने मान, अगली चीज और वल्लज़ीन हुम बिही मुशरिकून। मैं अजीजान मन अर्ज नहीं कर सकता इतने से वक्त में भी कि बात कितनी अजीम ये कह दिया। लफ्जों के एतबार से तर्जमा हमारे यहाँ जो आता रहा या अब भी किया जाता है वो यही है, वो वल्लज़ीन हुम बिही मुशरिकून है। अजीब लफ्ज है ये अरबी जानने वाले, बिही मुशरिकून। आमतौर पर हमें यह कहा गया कि इसको वजह बनाते हैं शिर्क की, बात कोई समझ नहीं आई। शिर्क तो हमारे यहां बुत परस्ती कही जाती थी, या वो अय्याम जाहिलियत की
मुशरिकाना रसूम बिदअतें जिन्हें कहा जाता है, कदर परस्तियां, नजरों नियाज, ये सारी चीजें अहद जाहिलियत के शिर्क की हैं। ना ये इन्हीं तक महदूद रखा जाता था, बात और है, इससे बहुत आगे अधिगाने मान। फिर दोहरा दूं उस आयत को कि जिसमें कुरान ने यह कहा हुआ है कि सनो रिहिम आयाते ना फिल आफाक वफी अनफुसहिम, सनो रिहिम आयाते ना फिल आफाक वफी अनफुसहिम हत्ता यतबैना लहुम अन्नहुल हक। कुरान का हर दावा हकीकत साबता बनकर सामने आ जाएगा। किस तरह से? कि खारजी कायनात के अंदर आफाक और खुद इंसान की नफ्सियात के अंदर जो हम पोशीदा आयात है हमारी, आयत निशानी को कहते हैं, इलामत को कहते हैं, जिसे देखकर किसी हकीकत तक पहुंचा जाए। दूर से अगर आप धुआं उठता हुआ देखेंगे तो आप इस नतीजे पे पहुंच जाएंगे कि नीचे आग है, और आग है इस पे पहुंचेंगे तो फिर ये होगा कि कोई इंसान भी सहरा की तन्हाइयों में, रात की तारीकियों में, जहां कोई आवाज संतान में सुनाई न दे, किसी इंसान का पता निशान न चले, कहीं दूर आपको टिमटिमाता हुआ दिया नजर आए, वो आयत कहलाता है इस बात की के इंसान जहां कोई है। कहा कि हमारी इस किस्म की आयत खारजी कायनात के अंदर भी, वफी अनफुसे, ये है जो चीज जिस पे मैं जोर आप देना चाहता हूं। ये इस कायनात की इन लहरों के अंदर लिपटी हुई आयात है हमारे, सनुरीहिम, इसमें इंसानी का हाथ ऊपर होता होता यूं यूं जो किसी लहर को छुएगा, इस समसम से उसके अंदर जो छुपी हुई हमारी आयत है वो बेनकाब होकर सामने आएगी, और जो ही वो बेनकाबों के सामने आएगी वो कुरान के किसी दावे की एक शहादत बन जाएगी। हमारे यहां ये कंफ्लिक्ट चला आ रहा था साहब, साइंस और मजहब का, वो जिसे अकल और ईमान का तसादम कहते, यहां कहा यह जा रहा है कि साइंस का हर इंकशाफ कुरान के किसी ना किसी दावे की सदाकत की शहादत बन जाएगी। ये कंफ्लिक्ट हुआ, ये तसादम हुआ, या मुअय्यदात हुए, ये बाहर की कायनात में ये जो सदाकतें कहा गया है क्या खुदा के कवानीन फितरती है ना जो कारफरमा है, तो क्या ये भी हो सकता है कि कुरान खुदा ही के एक कवानीन का सेट जिसे आप कायनाती कवानीन या लाज़त नेचर कहते हैं, उसी के दिए हुए दूसरे कवानीन जो इंसानी जिंदगी के अंदर कारफरमा है, उसी खुदा के दो सेट से रूल एक दूसरे के सेट कंट्रेडिक्टरी होंगे कभी? मीन असदत खुदा है, मुतजाद कवानीन होंगे ये तो खारजी कायनात में जो उसके कवानीन कार फरमा है उनके मुतल्लिक कहा कि आकाश, इनका सिलसिला तो बहरहाल कम से कम 200-300 साल से तो शुरू हो गया था यूरोप में, नित नए दिन जो उनके यहाँ के ये इंकशाफात होते रहते हैं, और ये इंकशाफात है अजीज़ान-ए-मन, खुद इसको वो डिस्कवरी कहते हैं, वो जो कवर पड़ा हुआ है उस पे सिर्फ उसको उठाता है साइंटिस्ट, किसी कानून को ईजाद नहीं करता, कानून ईजाद हो ही नहीं सकता, वो कानून तो पहले से मौजूद है उसमें, वो सिर्फ उनका इंकशाफ करता है, डिस्कवरीज ऑफ साइंस होती है। ये जो चीजें नित नहीं बनाई जाती हैं, इनको तो वो ईजाद कह देता है, कवानीन को डिस्कवर करता है, समरीहिम डिस्कवर होते चले जाएंगे, जो गैर मरी हैं वो मरी हो जाएंगे, जो इनविजिबल हैं विजिबल हो जाएंगे। तो ये तो दो तीन सदियों से 17वीं सेंचुरी में उनके यहां ये रद्द अमल हुआ था, जब उन्होंने मजहब का लिबादा उतार के फेंका है,
मालदादा आप देखते हैं कि तूफान भी कश्ती को किनारे पर फेंक दिया करता है, और ये तो तूफान मदद की दुनिया में जब तक नहीं आता दीन की तरफ इंसान आ ही नहीं सकता। ये एक और अजीब चीज है, किसी वक्त ये भी मैं अर्ज करूंगा कि यूरोप में ये जो साइंस की तरफ इतना बड़ा रुझान हुआ, ये क्या था? ये शदीद रद्द अमल था उस शिद्दत का जो वहां तवाहम परस्ती पर नबनी ने वहां पैदा कर रखी थी, रिवोल्ट किया इंसान की अकल। ये तरीका है इसका, और मदर से तो पीछे इसी तरह छुड़ाया जा सकता है। मदर के माने तो हम परस्ती होता कि शिद्दत से उसके खिलाफ एक रद्द अमल हो, ठीक है। पहले रद्द अमल के साथ ये तो होता है बाद औकात के, फिर वो आतिमय अदा गायब हो जाता है, जब वो फैलता है तो उसके बाद खुदा और वही और सराकत इन सब से इनकार हो जाता है, ये रद्द अमल होता है। अगर कोई दीन को सामने लाने वाला हो, कुरान को सामने लाने वाला हो, तो फौरन ही काबे से उन बुतों को निकालने के बाद झट से खुदा दाखिल हो जाता है, नहीं तो हर वेला प्यार अंदर है, वेला प्या है चंगा प्या हो जाए किराएदार अंदर हो जाए निकले ही ना। इसलिए याद रखिए कुरान की तरफ वो उन कौमों का कुरान की तरफ आने का ज्यादा इम्कान है जिन्होंने घर वेले हो गए हैं आगे, जिन्होंने इस या फिर वो ताबूत की मंजिल तो तय कर ली है, उनके नवा किराएदार वो साफ सारी गल कह जाती है। वहां ये चीज दो तीन सदियों से हो रही थी खारजी कायनात के अंदर। अजीजा ने मान हमारे इस दौर में आकर ये जो साइकोलॉजी नई आई है उनके यहाँ, मैंने अर्ज किया कि अभी तक ये वो साइंस तक तो नहीं पहुंच पाई, आहिस्ता आहिस्ता आ रही है, और अब तो बड़ी तेजी से ये चीजें आगे उनके आ रही। ये जो फी अनफुसिहिम वाली बात थी, नफ्सियात इंसानी के अंदर छुपी हुई आयात अजीजा ने मान, वो अब सामने आ रही और अजीब नई दुनिया एक सामने आ रही है। ये खारजी कायनात तो कुछ है ही नहीं रहती उसके सामने, जो दुनिया वहां की सामने आ रही है अब अजीब और गरीब चीज। ये है वो नए तरीक आयात खुदाबंदी के मुनकशिफ होने का, फी अनफुसिहिम की कैफियत जिसे उसने कही है। इससे तो पता नहीं क्या क्या हकायक कुरानी सामने आएंगे अजीज आने मान। यूं ही बात जी में आई है, लब पे आती है दुआ बन के तमन्ना मेरी। बहरहाल जिंदगी जब तक है उस वक्त तक तो इस कुरान के मुतालिक जब तक तौफीक और इस्तेआत है करता चला जाऊंगा। इसलिए मुझे कभी भी ये ज्यादा इसकी ख्वाहिश नहीं हुई कि ज्यादा जिंदा रहूं, जब तक जिंदा रहूं ये कुछ करता रहूं, ये है एक चीज। लेकिन ईमान की पूछो तो अब कुछ ज्यादा अरसा जिंदा रहने को भी जी चाहता है, और वो इसलिए चाहता है कि ये साइकोलॉजी जो है ये किसी तरह ये मैं देख लूं कि ये साइंस की कैफियत अख्तियार करके बढ़ती चली जाए, क्योंकि हर वो चीज जो इस साइकोलॉजी के इंकशाफ के सामने आती है इस तरह कुरान के मानी को बेनकाब करती है, इंसान वैद में आ जाता है। जीजा ने मन मैं तो अपनी कैफियत नहीं आपको बता सकता क्या कैफियत है, वल्लज़ीना हुम बिही मुशरिकून के माने नहीं समझ में आते कि ये शिर्क क्या है। ये साइकोलॉजिस्ट जो है वो इसकी डेफिनेशन करता है, जिसे आप डेविल कहिए, किसे शैतान कहिए या कुछ कहिए, लेटेस्ट है अजीजा ने मान उनके यहां की ये चीज। सुनिए उन्हीं के अल्फाज में कि ये क्या होती। वो कहते हैं कि बैटल बिटवीन टू टेंडेंसी विद इन एन इंडिविजुअल, याद एक फर्द के अंदर दो किस्म के मुतजाद रुझानात में जो कश्मकश होती है ये है जिसे शैतान कहा जाता है। टू टेंडेंसी, सारी बात तौहीद की वाजे हो गई अजीजा ने मन। टू टेंडेंसी, इंसान की जात इंडिविजुअलिटी यूनिटी चाहती है, वो वहदत होती है, उसमें अगर दो मुतजाद रुझानात पैदा हो जाएं तो उनमें हमेशा बाहमी कश्मकश होती, यूनिटी वो बाकी नहीं रहती। ये साइकोलॉजी या साइको एनालिसिस कहिए ना, अब जो आगे चलते हैं उससे, वो जो एनालिसिस कर रहे हैं अब
इंसान की पर्सनालिटी का, साइके का, वो ये जितनी बाहर हमें ये ऐसी खराबियां नहीं ऐसी बीमारियां नजर आती हैं, ये कलूबे ही मर्द जिन्हें कुरान ने कहा था, तो बाबा ये मर्द है नफ्सियाती, उनका तज़िया करते हैं, तो वो देखना ये चाहते हैं कि वो दो टेंडेंसी कौन सी है जो यहाँ अंदर टकरा रही, बैटल बिटवीन टू टेंडेंसीज विद एन इंडिविजुअल जो उसकी यूनिटी को तोड़ देती, टू टेंडेंसी, इसी का नाम तो शिर्क है। तौहीद ये है कि इन्नी वज्जह तो वजही लिल्लज़ी फतर समावात वल अर्द हनीफन, वन एंड ओनली वन टेंडेंसी, मैं ये वज्जह तो वजही, ये टेंडेंसी है तवज्जो जिसे आप कहते हैं, कहता है कि मैं अपनी तमाम तवज्जोहात को मरकूज कर रहा हूँ एक नुक्ते के ऊपर जिसे तौहीद कहा जाता है, पहले ये कहा है और उसके बाद हनीफन कहा है, कोई दूसरी टेंडेंसी मेरे अंदर नहीं, हनीफ, और उसके साथ है द मा आना मिनल मुशरिकीन, इस तरह से मैं मुशरिकीन की तरफ से निकल जाता, इसे कुरान अजीजा ने मान ये लोग समझेंगे, इसे ये समझेंगे कि इब्लीस के मुतल्लिक शैतान के मुतल्लिक जो उसने कहा वल्लज़ीना हुम बेही मुशरिकून, यानी इसको शरीक करते हैं अंदर, इस टेंडेंसीज को भी अपने अंदर शरीक कर लेते हैं, टू टेंडेंसीज हो गए, कुफर में भी एक टेंडेंसी होती है, बातिल की सही गलत सही एक टेंडेंसी होती है, तौहीद में भी एक टेंडेंसी होती है, ये जहां दरमियान में ये जज्बात इंसान के सरकस जज्बात आते हैं ना दरमियान में, ये है, लेकिन ये कब होती है कि अभी एक तरफ तो कुछ वो खुदा का ख्याल भी दरमियान में हो, दूसरी तरफ ये चीज भी गालिब आ, ये जो सनवियत होती है डुअलिज्म होती है जिसे डिकोटोमी कहते हैं, ये है जहां मजहब खड़ा होता है, प्राइवेट या पर्सनल लॉज वो एक तरफ, पब्लिक लॉज दूसरी तरफ, सियासत एक तरफ, मजहब दूसरी तरफ, जिस दिन यहां ये स्प्लिट अप कहते हैं ना डिकोटोमी को, दीन की वहदत तौहीद को जिसे कहते हैं मलूकियत में तब्दील हो गया इस्लाम, मलूकियत क्या माने हैं, आप अगर सरबराह ममलुक का नाम बादशाह रख लो तो उससे क्या होता है, मलूकियत ये थी कि जिंदगी के दो टुकड़े कर दिए, इस जिंदगी के हिस्से का ताल्लुक ममलकत सियासत रियासत सल्तनत से हो गया और इस हिस्से का ताल्लुक मजहब से दीनदारी से खुदा से इबादत से परस्त से इतकादात से हो गया, ये सियासी तकसीम नहीं है, ये नफ्सियाती तकसीम है, जिंदगी दो हिस्सों में बट गई, टू टेंडेंसीज पैदा हो गई विद इन एन इंडिविजुअल, खारजी दुनिया की इन टेंडेंसी का तो ज्यादा खतरा ही नहीं होता, विद इन एन इंडिविजुअल आ गई था, अब मजहब पे आके होता क्या है कि ये जो दीन के हकायक और उसकी रूह थी वो उसके नाम वो इस्तलाहात उनकी शक्लें वो रकूमात वो चीज भी बाकी रखते हैं, ईरानियां कोई मुसलमान भी यहां अपने आप को हिंदू नहीं कहलाना चाहते, दहरिया नहीं कहलाना चाहते, और खुदा के कवानीन की हुकूमत भी नहीं जाती, मुसलमान भी रहना मैं क्या कहूं, बहरहाल अपने आप को फरेब दे लीजिए, मैं सब तो बदनीयत तो नहीं कहता, फरेब नफ्स भी तो है, मुसलमान भी रहना चाहता है और ये कुछ भी करना चाहता है,
नमाज के वक्त में नमाज भी पढ़ता है, दुकानदारी बिल्कुल उसी तरह से करता है जैसे कि मैं आप कहता लगा था कहने हिंदू या अंग्रेज करता था, नहीं तो वो बहुत अच्छी करता था इनके मुकाबले में। वहां वो सब कुछ वो करता है जो शैतान कहता है, करते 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 अल्लाह अकबर की आवाज कान में आती है, वो अंग्रेज और हिंदू उठ के नहीं जाता था, ये वहां भी चला जाता है। उसमें फिर भी यूनिटी कायम थी, इसमें टू टेंडेंसीज हैं। सिगनी का नाच शैतान मजहब में आके नचवाता है आपको, नतीजा उसका ये होता है कि जुरत बाकी नहीं रहती किसी में, किसी में ये जुरत यहां नहीं है कि या तो उठ के खड़ा होकर ये कह दे कि आईन में अगर ये रखा जाता है कि सारे कवानीन हमारे हदूदुल्लाह के, मम्लिकत अपना तमाम कारोबार हदूदुल्लाह के विधन करेगी, ये चीज है ना, कहा जाए कि या तो ये करे, और अगर ये नहीं की जा सकती ये नहीं करना चाहते, दयानतदारी से सेकुलरिज्म दे, ये टू टेंडेंसी जो है उनके दरमियान बैटर खत्म हो जाएगी, या सिराता नाला बन जा या नवा पैदा न कर। ये आप जो देखते हैं ये मजहब की तबाहकारियां होती हैं। देखते हैं आप किस कदर मिंबर मेहराब से ये दोहराया जा रहा है कि इस्लाम की कितनी खिदमत हो रही है, ये कौन सा इस्लाम है जिसकी खिदमत हो रही है। ये वही दूसरी टेंडेंसी जो अभी तक बारी है, जिस लिबादे को उतार के फेंकने की जरूरत नहीं पैदा हुई, कुछ नहीं इसके सिवा कि जरूरत नहीं है। अभी माशरे की बहरहाल इतनी परसेंट आबादी हमारी अभी तक किसी ना किसी तरीके से तहत शुऊर के तौर से सही वो मजहब से वाबस्ता रहना चाहती है, ये अलग बात है। एक के एक प्रोफेशन हमारे यहाँ जो मजहब ने अख्तियार कर लिया है जिसे मुलाजिम कहते हैं, वो अपने प्रोफेशन के लिए चाहता है कि ये लोग मजहब परस्त रहें। लोग भी अभी अपने तहत शुऊर में कम अज कम मौजूदा हमारी जनरेशन तो अभी रहना चाहती है इनके दिल के अंदर वो दर्द, इनके दर्द के ईमानदार होने में मुझे शुबा नहीं है। मैं उन्हें ये क्रेडिट देता हूं अपने इन आवाम को जो हालात इनके दिल में है ये चीज, लेकिन अमली जिंदगी में जब ये आते हैं वहां ये मुश्किल इनके लिए पड़ जाती है। ये ऑनेस्टली ईमानदार दयानतदार रहना चाहता है, माशरा आपका जो है वो रहने देता नहीं है। अब ये देखिए कि बजा को वक्त उसके दो टेंडेंसीज आ जाती है, तय तो शुरू तो पकड़ रहा होता है कि नहीं दयानत बड़ी चीज है, खुदा तरसी बड़ी चीज है, ये चीज होनी चाहिए। माशरे के तकाजे मार मार के गा रहे हैं उसे कि चल नहीं सकती ये चीज, दो कदम नहीं चल सकोगे, बयक वक्त दो टेंडेंसीज अंदर आ रही होती है, इसमें बैटल शुरू होती है। वही मुशरिकून जो कुरान ने कहा है कि ये शैतान जिसे कहा है जज्बात मफाद परस्ती के इंसान के जो बेबाक हो जाते हैं, जब ये तुम्हारे यहां शिर्क बन जाए चीज, मैंने अर्ज किया है ना कि कुफर और चीज होगी, ये जो आप देख रहे हैं दुनिया में कि जिन कौमों ने बिल्कुल दारियत अख्तियार कर ली वो कम अज कम इन दुनियावी मामलात के अंदर तो बहुत आगे चले गए, बड़ी कुवतों के मालिक हुए, फितरत की कुवतों को मुसफर किया, ये जमीन तो एक तरफ रही चांद तक जा पहुंचे, सारी दुनिया में उन्हीं का बलबा नजर आ रहा है। मजहब परस्त कौम आज भी दुनिया के अंदर उनसे बहुत पीछे है, कोई मजहब हो वो, इसलिए कि इनमें अभी वही मुशरिकून होता है, टू टेंडेंसीज होती है। गैर शौरी तौर पर सही जिसे कहते हैं खुदा का कुछ खौफ, उधर से गैर खुदाबंदी, जब वो जाजबियतें दिलकशियां माशरे की वो सारी तेंदुए की तरफ से जो फैला हुआ इस वक्त बाहर जाने नहीं देता, निकलने नहीं देता, ये है टू डिफरेंट टेंडेंसीज, बैटल बिटवीन टू डिफरेंट टेंडेंसीज विद इन एन इंडिविजुअल। ये वो चीज है
कि जिस पे कुरान ने कहा इन्ना मा सुल्तानुहु अलल्लज़ीना, ये शैतान का गलबा इन लोगों के ऊपर हो, जहां ये दो किस्म की टेंडेंसी आपस में बाहम दिगर दस्त गरेबा होती है, कश्मकश मुतजाद टेंडेंसी जो है उनका तो कश्मकश होगी। मैंने कहा है कि पर्सनैलिटी का साइके जो है ये यूनिटी चाहती है, स्प्लिट ऑफ पर्सनैलिटी, आपने तो सुने होंगे ना ये अल्फाज, अजीजों ने मन अल्फाज कुरान के यूज कर रही है हमारे यहाँ की ये साइकोलॉजी वाले डिसइंटीग्रेट अलहमा सजूरहा तकवाहा। इंसानी जात के अंदर दोनों इम्कानात हैं, डिसइंटीग्रेट हो जाने के भी, फजूर के माने ये डिसइंटीग्रेट हो जाना, हट जाना, तकवा के माने प्रिजर्व रहना। क्या बात है इन इन अरबों की, क्या क्या चीज ला रहे थे, कि अल वकाया हर उस चीज को प्रिजर्व तो कहते थे जिसके अंदर कोई चीज रखी जाए तो वो महफूज रहती है, यहां से तो तकवा है, इसी को तो मुत्तकी कहते हैं, मादा ये है ये लफ्ज जिसे अल वकाया कहते थे। ये जो है स्प्लिट ऑफ पर्सनैलिटी, ये है जहां तसल्लुक होता है शैतान का, ये कैफियत रहती है। मैंने अर्ज किया उस कौम में जहां मजहब हो या मजहब की रियायत रखना मकसूद, वहां ये अभी कैफियत होती है पैदा। मैं समझता हूं कि शायद एक ही नाम मिसाल से बात ज्यादा वाजिया हो जाएगी। ये इस्लामिक सोशलिज्म ये क्या है, जिन कौमों ने ये जो था ये फरीब ये टेंडेंसी जो थी अभी तक बाकी उनकी, उन्होंने फैल दी यूरोप की ईरानिया ये चीजों ने चाहिए, वो सोशलिज्म के साथ कोई ऐसी चीज नहीं मिलाते। यहां सोशलिज्म के ऊपर तो ईमान है, लेकिन अभी बात इस्लामिक कहने की भी जरूरत है। वद ही मुशरिकों, या इस्लामिक होगी या सोशलिज्म होगी, वद ही मुशरिकों, मैंने कहा है ना अजीज आने मन फिर अपनी कारगो को डरा दू, जी कहता है उतने दिन का जरूर जिंदा रहूं, जो ये नया जो इंसानी इल्म है साइकोलॉजी का ये आगे पहुंचता चला जाए, परफेक्शन पे तो खैर कोई इल्म पहुंच नहीं सकता, और उसकी रूह से फिर ये जो चीजें थी कुरान की, मेरी जिंदगी का मकसूद तो इसी को समझना है, उससे ये चीजें समझ में आएंगी। यही मुशरिकून इस वक्त बात समझ में आएगी। अब देखिए कुरान की कितनी आयतें हैं जो साफ होती चली जाती, 285 2/85 की आयत तो कई दफा सामने आई, लेकिन अब आप देखेंगे उसके माने कितने साफ हो जाते। मैं कहा यह है कि क्या ये लोग ये चाहते हैं या यूं करते हैं, असत तो मैं नूना बेबाद किताबे व तक करूना बेबाद, क्या ये लोग ये चाहते हैं कि ज़ाबता खुदाबंदी के एक हिस्से तक तो ईमान रखें दूसरे हिस्से से इनकार कर दें। इससे पहले सता दीनी की रूह से तो यही समझा जाता था कि सर 50% तो ठीक हुआ ना, और पास मार्क्स तो 33% होते, अब तो रिड्यूस होते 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 पास मार्क्स ही नहीं रहे हैं, सारे पास हो जाते, इम्तिहान ही उठ गए। लेकिन बहरहाल 50% अगर आप कहते हैं तो इसमें 50% तो है, 33% सही, इतना तो क्रेडिट इसका तो मिलना चाहिए, इसके नंबर तो मिलने चाहिए ना इस पेपर के अंदर। तो जहन में यही है ना कि ये जो कहा है कि बात एक हिस्से के ऊपर ईमान रखते हैं दूसरे से इनकार करते हैं, तो बहरहाल आगे ये कहेगा कि इनको इस ईमान वाले हिस्से के मुताबिक ये नेक अमलों का जजा मिलेगी, इसकी सजा मिलेगी। कहेगा समाज जाओ नहीं यफादो जाले का मिन तुम, जो ये करेगा तुमने से उसकी जगह उसका बदला उसका सुला उसका नतीजा उसके सवाब कुछ ना होगा, इल्ला खिज़्युन फिल हयात दुनिया,
इस दुनिया की जिंदगी में भी गुल्लत और खारी कयामत कयामत दोनों इलाज दिलाजाद। और जब ये सारे नतज सामने आएंगे तो उस दिन तो पूछो नहीं कि कितना शदीद तरीन अजाब होगा इनके लिए जो बाद हिस्से तो ईमान रखते हैं और बाद से कुफर करते हैं। आ सकती भी समझ में ये बात के साथ बाद से ईमान रखना जो है वो बाबा इसका तो कुछ वो तो ये बाद पर ईमान रखना तो एक तरफ वो तो ये कहता था कि ना करदा गुनाहों की भी हसरत की मिले दाद यार अब अगर इन करदा गुनाहों की सजा है वो तो उसकी भी दाद चाहता था तो छोड़िए उसको तो शायरी हुई बाद इन किताब के ऊपर जो ईमान है इसकी तो कोई दाद मिलनी चाहिए इसकी तो कोई जवाब मिलनी चाहिए जिसको हम रोज करते हैं जो किसी से कहे कोई बात के साथ यकी कुरान के किसी से भी अमल वो कहता है साहब जिन्हें जगह कोई हो गए उन्हें कर लेना चाहिए जाएगा सारे कुरान पे क्यों अमल कीता यानी अब ये मुसलमान हो गया कि सारे पे तो अमल नहीं हो सकता है क्यों कीता है जितने जगह कोई हो गए कर ले जितने जगह जो नजर आता पे कुरान कहता है ऐसा तो मैं ना दे बाद इनके बाद खरूना के बाद मैं अर्ज कर रहा हूँ ये जो कंस्ट्रक्शन है ना समाज उदाओ नहीं या फिर उदारे करने को इल्ला तीजियों अरबी जबान में ये कंस्ट्रक्शन होती है कि इसके सवाब कोई और बुरा ही नहीं इसका इसके सवाब कोई और नतीजा नहीं होगा कहने का अंदाजा आपने मुलाजा फरमा दिया ना ये तो ये सीधा जिसका नतीजा ये होगा उसमें आप देखते हैं कि इतना जोर नहीं पाया जाता इसका इसके सवाब कोई दूसरा नतीजा हो नहीं सकता कि इस दुनिया की जिंदगी में भी जिल्लत और खारी और फिर वो जिसे जो हमें आखिरत कहते हैं उसमें तो असर दिया जाता ये क्यों ऐसी चीज ये इसलिए कि बैटल बिटवीन टू टेंडेंसी हो गई और जो ही इंसान का सीना इस बात की अमादगा बना कॉन्ट्राडिक्ट जिसे कहते हैं कॉन्ट्राडिक्शन साइकोलॉजिकल कॉन्ट्राडिक्शन भी वो इनको कहते हैं सलूक मरीज हो गए मुनाफिक के मुतल्लिक इसलिए कहा है ना कि सिर्फ कलूब ही मरो चीज होती है जिनमें ये हर वक्त एक कशमकश जारी रहती है इसीलिए जैसा मैंने बताया कुरान करीम ने बताया मैंने क्या बताया मैं तो उसी की वजाहत करता हूँ कि वो जहन्नम के अस्तरी दर्जे के अंदर अस्फुर दर्जे के अंदर मुनाफिक को रखता है काफिर को नहीं रखता बातल पे ही सही यूनिटी तो है उसकी रद्द ही मुशरे को एक आयत और मैंने अर्ज किया है अजीजा ने मन तो क्या ये घंटे दो घंटे में कुछ अर्ज करूं मैं और क्या इतने वक्त में अर्ज करूं ये तो जिंदगी चाहता है आपने ये मसला तो रोज सुना होगा मुर्दाद की सजा कतल और इस पे फिर बातें चल पड़ती यहां तो होता ही है ना वो बातें चलती रहती हैं सब उसके बेनतीजा वेली गति उन वेले बात समझे बच्चे तो नहीं समझे वेलना की होंगा तो उन वेले गल की नहीं कह देती अब तो बड़ी बड़ी मशीनें लग गई है ना जहाँ रूई भेजी जाती है और उसके अंदर वो गिनिंग मशीन होती है उसके अंदर वो बनोले अलग कर देती है रूई अलग कर देती है इससे पहले तो ये नहीं होते थे ये सारा कुछ घरों में ही हुआ करता था घरों में एक छोटा सा बेलना होता था यानी सारी टेक्सटाइल मिल जो होती थी आपको मालूम है गाँव के एक घर के अंदर होती थी अपनी कपास पैदा होती थी घर में ले आते थे औरतें अपने फारग वक्त में एक छोटा सा बेलना होता था वो हाथ से वो बेलती थी और उसके अंदर वो एक एक रुई का गाला दिए चली जाती थी वो बिनोड़े बड़े में जिन कहने वो अलग हो जाते थे रुई अलग हो जाती थी इसे कहते थे वेलना चूंकि वह ना होता कि एक वर्ग बनाया होता कि वेले तो रू वेल दिया पता वेल दिया मुहावरा ये था वेली जटी काम का जो कोई ना हो उनकी करे वेली बैठी हो उन वेले कपा
वेलन नहीं होगी आएगी, जिसे बनाने कोई नहीं आएगा, रेली पूरी जानी पड़ी आएगी। ये जितनी बातें नजर में होती है ना आपके यहाँ अल्लाह ने मा, जितने मुनाजरे होते ये रेली गति जड़ी है उन वेलन नहीं होगी, चढ़ी हुई है बात। कुछ तो वो है कि जो वाकई इन्वर्टेड कॉमा में मैं कहूंगा दयानतदारी से ऑनेस्टली इन चीजों में करते हैं, इनमें से वो लोग हैं जाहिल हैं इनमें से वो, और बहुत से तो वो है जो सब जानते हैं। मैंने कहा था ना कि ये मसले हमारे यहाँ चले हुए, मुर्ताद की सजा कतल है साहब, इर्तदाद से उसकी डेफिनेशन क्या है साहब, इर्तदाद की डेफिनेशन जो शख्स इस्लाम को छोड़ के कोई दूसरा मजहब कबूल कर ले। फिर आगे बात आई कि उससे तो इनके आतिश इंतकाम जो है उसमें ठंडक नहीं पड़ती, ये तो सारा इंतकाम लेते हैं ना एक दूसरे के साथ, साइकोलॉजिकल कॉम्प्लेक्सिटी होते हैं ये मजहब के मुल्ला के अंदर, इंतकामी जज्बा होता है। हमारे यहाँ दर्श में बोला नहीं करते जी, बात सुनिए आगे, दरमियान में आधी बात सुन के नहीं बात किया करते, वक्त चाहिए इतना इंसान को अपने ऊपर के बात अगले की सुन तो ले मुकम्मल तो वो कर ले। फिर अगली चीज जो है इनके यहाँ वो ये है कि नहीं साहब, जिस शख्स के अकायद इस्लाम के मुताबिक ना रहे वो खा मुसलमान ही क्यों ना रहे वो भी मुर्ताद हो जाता। अकायद इस्लाम के मुताबिक लफ्ज तो ये होते हैं भाई, किस तरह से आप कहते हैं, यानी वो अकायद हमारे अकायद के मुताबिक ना रहे। नतीजा ये कि अहले हदीस के नजदीक अहले फिका हनफी मुर्ताद, उनके नजदीक अहले हदीस मुर्ताद, दोनों के नजदीक बरेलवी मुर्ताद, उनके नजदीक हर गैर बरेलवी मुर्ताद। वाई ना वो डेफिनेशन, उनके अकायद इस्लाम के मुताबिक ना रहे। इस्लाम के मुताबिक किसके अकायद होते हैं हमारे, कुल्लो हिज्बुन बिमा लदैहिम फरहून, कुरान ने कहा कि शिर्क में होता ये, हर एक उनमें से हर फिरका ये कहने लग जाता है कि ये है अकायद इस्लाम के मुताबिक जो हमारे हैं, हर एक उनमें से ये समझने लग जाता है। इसलिए जिसके अकायद उनके मुताबिक नहीं होंगे वो उनके नजदीक में उतर। मैं कह ये रहा था कि आइए पूछें कुरान ने इर्तदाद किस चीज को कहा, जो दरमियान में बेजब्ती से बात उठी थी वो तो ये चीज है कि इस्लामी निजाम के खिलाफ जो बगावत है वो है इर्तदाद, वो मुर्ताद वो थे जिन्होंने इस्लामी निजाम के खिलाफ बगावत की। लेकिन आइए कुरान से पूछें कि इर्तदाद किसको कहते हैं, 47 और 25 26 जो लोग फिर गए इस्तलाह में मुर्तद हो गए बाद इसके कि उनके सामने वाज़े हदायत आ चुकी थी, ये वो है कि जिन्हें शैतान ने इस रविश को बड़ा हसीन जाजिब बना के दिखाया, बड़ा खुशनुमा बना के दिखाया। अभी अब कहता हूँ अगली आयत में कि ये क्या बात है जिसे इर्तदाद कहा गया है, ये क्या चीज है जिसे शैतान मुबय्यन बना के दिखा रहा है, बड़ा खुशनुमा बना के दिखा रहा है। वह अमना नहुम, ये जिसे खुशनुमा बना के दिखा रहा है, खुशनुमा तो ये बहुत होती है, उसके वो नतायज नहीं बाहर आते जो वो कहता है कि बाहर आएंगे। वह अम्मा लहुम, वो लंबी लंबी उम्मीदें दिलाता है, इतनी जल्दी नहीं इस प्रोग्राम के ऊपर अमल करने से, वक्त चाहिए इसके लिए साहब, इतना अरसा दराज इसके लिए चाहिए, उम्मीदें बढ़ाता चला जाता है, बढ़ाता चला जाता है। ये क्या चीज थी जिसे इसने ये कहा है कि हदायत वाजह हो जाने के बाद इर्तदाद,
जाले का बे अन्ना हूँ, इसलिए कि ये वो लोग हैं। और आलू लिल्ला दीना करे हूँ माँ नजर अल्लाह हो, वो लोग के जो किताब अल्लाह को नापसंद करते हैं, ये लोग उन्हें ये कहते हैं, उनके साथ ये वादे करते हैं, उनके साथ ये चीज रजामंदी की उनके साथ होती है, कहते हैं अमरे के भाई कुछ बातें तो वो हैं जिनमें तो हम इस मजहब को नहीं छोड़ सकते, लेकिन बाद अमूर वो होंगे कि उसमें हम तुम्हें फॉलो करते। ये है इर्तदा, वही बाद अमूर बाजिल अमरे। अगर तू ये कहे ना कि हाँ साहब हमने ये लिवादा फेंका, हम तुम्हारी ही रविश इख्तियार करेंगे, तो कुफर है ना। उनसे कहेंगे कि नहीं ये बात नहीं, बाजुल उमूर में तो हम ये मजहब के यही मजहब यही सनवियत है, बाद उमूर में तो हम ये मजहब पे अपने कायम रहेंगे और बाजुल उमूर के अंदर हम तुम्हारी रविश इख्तियार करेंगे। दीन इस्लाम होगा, सियासत जमहूरियत होगी, मईशत सोशलिज्म होगी। आगे पता कुरान क्या कहता है, बात तो ये नजर आती है कि एक रविश है जो अख्तियार की गई। कुरान कहता है अजीज आने मन सुनिए वल्लाह याद अमो इसरारा हूं, ये जो साइके के अंदर गुजरने वाली चीज कंफ्लिक्ट की है ये हम जानते हैं, इसरारा हूं भाई, छुपी हुई बात तो कोई नहीं थी इसके अंदर, खुला उन्होंने कहा है कि बाद अमर में हम तुम्हारा इतदा करेंगे, बाद अमूर में हम अपना ये इतदा रखेंगे, बात तो ये खुली हुई थी, ये इसरारे हम क्या है यहाँ जो आ गया। हम इनकी नफ्सियात को जानते हैं, चाहे तो शुरूर में छुपे हुए जो इनके मुजमर जज्बात है उन तक हमारी निगाह, ये क्यों हो रहा है। ये है ना अशैतान सज्जदा, ये है जो कुछ शैतान करता, वो है हम बही मुशरे। आपने देखा कि इस आयत से जो बड़ी मुश्किल नजर आ रही है बजा और आती कि इसके साथ शिरक किया, वो ये है जो शिर्क है अजीजा ने मान। कुरान ने जिसे कहा ईमान जिसका मादा ही अमन है, ये जो अमन नसीब होता है इसको, ये टेंडेंसी जो टू होती है ये रिजॉल्व हो जाती है एक टेंडेंसी बाकी शिर्क है। तौहीद एक खुदा के मान लेने का नाम नहीं है, एक खुदा के मानने का जो नतीजा मरतब होता है वो तौहीद होती है इंसान की जात में, उसमें सेपरेट नहीं रहती, उसमें डिसइंटीग्रेशन नहीं रहती, उसमें बुई नहीं रहती। बातिल बुई पसंद है, हक ला शरीक है, बातिल में आना है हक बातिल न कर कबूल, बातिल ना शिरकत में आना है हक और बातिल न कर कबूल, ये है शिरकत में आना है हक और बातिल। बातिल दो ही पर हक ला शरीक है, शिरक के माने आप देखते हैं वल्लज़ीना हुम बिही मुशरिकून। देखते हैं अजीजा ने मन कुरान कहां पहुंचा था। मैं कह ये रहा था कि ये हजरात मुर्तद की सजाएं भी तजवीज करेंगे, मुनाजरे भी होंगे, बातें भी होंगे, ठीक ही आकाम भी सामने आएंगे, सब कुछ है। कुरान से नहीं पूछेंगे कि ये मुर्तद किसे कहता है, मुर्तद कहता है उन लोगों को जो उन्हें के जो जो कुरान को नापसंद करते हैं, जिनके यहाँ ये जाबता नहीं, उनसे ये कहेंगे सनतियों को थी बाज अमर, कि हम बाज अमूर में तुम्हारी इताअत करेंगे। इसे ये कभी ये लोग फिर तादाद में नहीं आएंगे बाद नंबर के अंदर, जिसमें कुरान तो इसे कहता है।
इस्लामी निजाम के खिलाफ बगावत जो है वो तो ठीक है, वो इत्तेहाद है, उसकी सजा तो मैदान जंग में दी जा सकती है, जो पकड़ा जाता है सूली पे लटकाया जा सकता है, वो तो बगावत है, वो फिकी अकायद की बात नहीं है। ये थे वो मुर्ताद जिनको ये फौरन ये कोर्ट कर देते हैं। मिसाल में के साथ हजरत सदीक अकबर ने फिर क्यों किया, वो उनके खिलाफ किया था जिन्होंने सेंट्रल रेवेन्यू को देने से इनकार कर दिया था, उनके अकायद की बात ही नहीं है। इनमें से किसी ने भी ये कभी नहीं कहा, ना इनको पता है कि इनके अकायद बिगड़ गए थे। कहेंगे सर उन्होंने जकात देने से इनकार कर दिया था, उन्होंने इनकार नहीं किया था, उन्होंने कहा था कि ये जो हम रेवेन्यू है जकात का, उनकी सेंट्रल गवर्नमेंट के आईन में ये थी कि ये जो रेवेन्यू होगा मुख्तलिफ सूबों वगैरह का, वहां वादत थी अभी ममलकत में, ये सारा मरकज के खजाने में जमा होगा। वहां सूबे ने ये कह दिया था कि हम मरकज का ये हुक्म मानने के लिए तैयार नहीं है, ये हम अपने खजाने में जमा करेंगे और अपनी सवाबदीद के मुताबिक खर्च करेंगे। कहा यह गया था कि सवाल ये पैसे और रुपए का नहीं है, सवाल इस चीज का है कि मरकजी हुकूमत ने अपने आईन में जो शिक रखी है, सूबे को इसकी खुद मुख्तारी नहीं दी जा सकती, इसलिए कहा था कि रुपया पैसा क्या, ऊंट की एक रस्सी भी जो मरकज में आनी चाहिए, जब तक मरकज में नहीं आएगी उस वक्त तक इनको हम अपना मंदिर का वफादार शहर वफाशार नहीं तस्लीम कर सकते। ये आईने मामले पर इस्लामी के खिलाफ बगावत है, ये है जिसे ये ले आते हैं साथ के। देखेंगे उन्होंने जकात से इनकार कर दिया और उनके खिलाफ फौजदेशी कर दी। ये थी वो चीज, ये थी वो चीज जो अगर तारीख में जो वाक्य अगर ये सही है तो कहा जा रहा था जो कि वो बकर सदीक के वक्त बड़ा नाजुक है, हजूर की अभी वफात हुई है, ये अरब ये कभी जो किसी एक हुकूमत के ताबे ही नहीं रहे थे, इनके जेहन में ये है कि उसके बाद तो ये नक्शा ही बिगड़ गया, कबाइल उठ खड़े होंगे मुख्तलिफ जगह ममलकत के खिलाफ, ये कुव्वतें फर उठा लेंगी, अभी ये नहीं करना चाहिए। उन्होंने ये तो सिद्दीक उन्होंने कहा था कि ये जिस खतरे से तुम आगही करते हो उसका तो सिर्फ इम्कान तुम्हें बताते हो ना ऐसा होगा, यहाँ फिर वाक्य ऐसा हो चुका है जो ये कहते हैं कि मरकज के आइन की अकायत नहीं है, ये सूबा जो है ये उसकी इकोनॉमी है, प्रोविंशियल इकोनॉमी है, इकोनॉमी उन्होंने कहा है हम देने वाले हैं, सूबे के अख्तियार वो है जो मरकज देगा, ना ये कि जिनको वो खुद अब खुद अज्यूम करके बैठ जाएगा कि ये हमारा इख्तियार है, ये वो बगावत है। उन्होंने आपने कहा था बाकी साहबा थे जिसके मुतालिक तुम कहते हो कि खतरा है बाकी कबायद अख्तियार न करने, ये तो अख्तियार कर चुके हैं, करने वालों के मुतालिक तो मुझे रोकते हो, किस पे इन्होंने कहा था कि बात अब समझ में आई हमारे। बातल दूरी पसंद हक लाशरीक, हक पर मबनी आइन भी लाशरीक होता है, इर्तदाद ये। लेकिन ठीक है मगर मैं ये बातें कहां समझ में आ सकती, वहां तो अकायद की बात ही चलेगी। मैं फिर सिबागुल अमर के ऊपर जोर दे रहा हूं, ये इस्लाम को छोड़ के अलग हो जाने वाले नहीं, बाजे अमूर के अंदर भी अगर गैर इस्लामी कानून और अकायद जो आइन की अकायद कर ली आपने, ये शिर्क हो गया, जीवन मन शिर्क बुतपरस्ती नहीं है। आपने देखा कि अगर तो मैं नूना जो बाद इनके दावे के बाद नूना जो बाद जब इस जगात के मुतालिक बात है तो ये जो आज मैं फिर दोहरा रहा हूं 2/85 बार बार आता तो मैं नूंगा विभाग की किताब थोड़ा सा वक्त है उसके मुतालिक की बात सुन लीजिए, बात तो साफ हो जाए कि वो वहां कहां आई है ये बात, किताब के एक हिस्से पे ईमान दूसरे से इनकार कहां आया है ये भी? कहा आया ये है और वहां आया है, यहूदी मुखातिब है, कहा कि तुम अपने यहां करते क्या हो, तुम अंत महाउलाखरेजूना फरीकुम मिन तुम मिन बिहार सजा हरूना अलेम दिल इसमें वालो भगवान
वहीं जा तू तुम कुसारा कुसादु हम वह मुहर्रम अलैकुम इखराजुहुम। करते तुम ये हो कि पहले अपने यहाँ के कुछ लोगों के खिलाफ जंग शुरू कर देते, कत्ल कर देते, इसको भी छोड़ी, उन्हें उनके घर बार से निकाल देते। जब वो इस तरह से बेघर बेदार कस्मकुर्सी के आलम में हो जाते हैं तो फिर दूसरी कुवतें और दूसरे लोग उन्हें तो पकड़ लेते हैं। जब वो पकड़ लेते हैं तो तुम्हारे यहाँ के ये फुकहाए कराम आ जाते हैं, वो ये कहते हैं कि बंदी वाला ने बंद छुड़ाने के लिए बड़ा सवाब का काम है, ये है ना तो दुआवा में ये जानी अल्लाह बंदी वाला ने बंद छुड़ा दे। कैदियों को छुड़ाना बड़ा सवाब का काम, इन्हें जब वो इतने ये जिन्हें तुमने निकाला था तुम्हें जब वो दुश्मन दूसरी कुवतों वाले गिरफ्तार कर लेते हैं कैदी हैं, तो फिर तुम्हें ये बताया जाता है मजहब का तकाजा ये है सवाब का काम है कैदियों को छुड़ाना। कहा फिर तुम चंदा इकट्ठा करते फिरते हो कैदियों को छुड़ाया जाए और कहते हो लोगों से कि ये बड़ा सवाब का काम है खुदा का फरमान है। ये कहता है वह हुआ मुहर्रम अलैकुम इखराजुहुम, ये जो घर से बाहर निकाला था तो ये भी फरमान है खुदाबंदी था। तो मक्के को घर से निकालना तो सबसे पहले इनकार था खुदा के हुक्म से, वो हराम था तुम पे घर से निकालना। घर से निकाल के ऐसी सिचुएशन पैदा की कि जिससे फिर उसके बाद वो अपील की कौम को कि आओ खुदा का हुक्म ये है कि कैदियों को छुड़ाना बहुत अच्छी चीज है, आओ इसके लिए चंदा इकट्ठा करें फंड इकट्ठा करें, खास टैक्स इसके ऊपर लगाया जाए कि इनको छुड़ा के लाया जाए। तो कहा कि इनसे पूछो तो सही कि ये जो पहले निकाला था इन्होंने ये कौन से खुदा के हुक्म की फरमा बरदारी की बिना, ये है किताब के एक हिस्से से इनकार जहां कहा यह गया है कि किसी फर्द को इस सिचुएशन के अंदर न डाले कि गैर उसको एक्सप्लॉयट कर दे और उसकी ये हालत हो जाए और फिर उसको उस एक्सप्लॉयटेशन से छुड़ाने के लिए चंदे और फांदे इकट्ठे करते फिरो। ये तुम ईमान लाते हो किताब को इस हिस्से पे जहां कहा है हमने कैदियों को छुड़ाओ, किताब में ये भी तो लिखा गया है कि कोई ऐसी सिचुएशन पैदा ना करो कि जहां तुम्हारे यहाँ के जो लोग हैं तुम्हारी वजह से दूसरों के कैदी बन जाए। ये है जो कहा गया है उस हिस्से से इनकार उस हिस्से से इकरार, ये है बेतकमी, ये है वो सनवियत जिसका नतीजा ये बताया है। याद रखो ये जो सवाब का काम तुम कमा रहे हो कर रहे हो बड़ा सवाब का काम क्या है कि दुनिया में इतनी लोग कर रहे हो, इसका नतीजा तो जिन्नत को सवारी के सारी के सवाल कुछ नहीं होगा। अजीजा ने मान ये बात तो हम कहते हैं कि यहूदियों की थी वो ऐसा किया करते थे। आपके यहाँ का जो निजाम चला आ रहा था मासियात का और वो निजाम मजहब के फतवों के ऊपर उसका उस निजाम में होता क्या, पहले तो लोगों को भूखा मारा जाता, जब वो भूखे मरने लगते हैं तो उसके बाद अपील की जाती है कि सब इनकी भूख को दूर करने के लिए फंड चाहिए चंदे चाहिए, ये दो खैरात उनको दी जाती है। भूखा मारा जाता है अपने घर से उसको, वो जब दुकान पे आता है तो फिर थोड़े से चने थोड़े से दो चार पैसे खैरात जिसे आप कहते हैं फिर वो खैरात के काम करने लग जाते हो तुम, सवाब का काम समझ खुदा के यहाँ से उसका अजर मिलता है। खुदा ये कहता है कि इनको जो भूखा मारने का जुर्म था वो भी खुदा ही के इरशाद की तमीन हो रही थी बिना, जो भूखे को रोटी के इंतजाम करने के लिए खैरात देते हो फिर तुम न्याजे देते हो देगे पकाते हो सारे, ये जो लपक के आते हैं खैरात के टुकड़ों को मांगने के लिए तुम्हारी देगों के ऊपर झुरमट करने के लिए, ये वो है जिन्हें तुमने घरों के अंदर भूखा मारा हुआ है। तुमने से कोई वो जो खाता है घर के अंदर भूखा नहीं है
वो तुम्हारी शराब का सबूत नहीं करता। इसे कहते शराब का काम, ये किसके निजाम के ताबिया भूख से मरे हुए तुम्हारे यहाँ के खैरात मांगने के लिए आ रहे हैं। एमिलियोरेशन होती है उनकी हालत, इनके मफाद के लिए कुछ किया जाता है। सारा इसका खैरात का भीख के टुकड़ों की तरह पिए जाओ, वो इसका जो है कि ऐसा निजाम ही कायम ना करो जिसमें फिर वही चमकती हुई हदीस आ गई सामने। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस बस्ती की ये कैफियत हो कि बस्ती वाले तो पेट भर के खा के सो रहे और कोई एक फर्द उस बस्ती में ऐसा रहे जो सुबह तक भूखा हो, खुदा की हिफाजत की जिम्मेदारी उस बस्ती से उठ जाती। और जहाँ कैफियत ये हो कि पता नहीं कितना हिस्सा जो है आपके यहाँ दुनिया की आबादी का, कहते हैं आधा हिस्सा भूखा सोता, और फिर उसी दुनिया की ये अकवाम जो अपने आधे हिस्से को भूखा मारती हैं, तो रोज जमा होती हैं कहीं जनवा में, कहीं रोम में, कहीं वाशिंगटन में, और वो कहीं हु होता है, कहीं फूड ऑर्गेनाइजेशन, कहीं हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, बैठे हुए हैं इंसानियत के गम में, घुले चले जा रहे हैं सब। वहां से आवाज आई है भूख की, जल्दी करो भाई, भेजो वहां गेहूं। तो भाई क्या हिसाब किताब, हिसाब किताब क्या है, तो सल्तनत ही ले लेनी है हमने, हिसाब बारिश होते रहेंगे। ये जो इंसानियत का गम सता रहा है वो कह रहा है कि ये जो फिर तुम इनके लिए चंदे इकट्ठे करते हो, वह मुहर्रम अलैकुम इखराज है, वो कम वक्त इनको ऐसा निजाम जिसमें ये भूखे रहे वही हराम था, उस हराम को बंद करो ताकि भूखा कोई ना रहे, तुम्हें खराब की जरूरत ना रहे। लेकिन कहा यह जाता है वीजा ने मन, जब ये कहा जाए कि इस निजाम को राइज करो जिसमें कोई मोहताज मुखलिस गरीब भूखा न रहे, तो कहा यह जाता है कि सर फिर ये कुरान के इतने जो हुक्म हैं सदके और खराब के, बस ये सारे ऊंच ही गए, गले में लगा जी समझ आ, इन पे अमल कैसे होगा, इतना कुरान ऐसा रह जाएगा जिसमें अमल ही नहीं हो सकेगा। ठीक है जी, कुरान पे अमल होना तो बड़ा जरूरी है ना, कुरान ने चोर की सजा मुकर्रर की है ना, कोई ऐसा निजाम ना कायम करो तो जिसमें कोई चोरी ना करे, ऐसा हो गया तो कुरान के हिस्से को अमल नहीं हो सकेगा। बैठिया बैठिया नहीं तो मैं कह दूंगी कुरान ने जना की सजा मुकर्रर की है, कोई ऐसा निजाम ना कायम करे तो जिसमें ये हो ही ना सके, क्यों, इसलिए कि फिर इस हिस्से पे कुरान पे अमल नहीं हो सकते। जैसा ये है कुरान के या मजहब के या खुदाबंदी आकाम व कदार के एक हिस्से पे वो अमल करना, दूसरे की खिलाफ वर्जी करना, निजाम वो मईशत का जो उन लोगों के यहां से आता है जो मान दिल्ला करे हूं मान बात है, कुरान की इनकार ही नहीं करते, नफरत करते हैं इससे। किसी कम्युनिस्ट के सामने नाम लीजिए आप खुदा का, आप देखिए कि किस तरह से जहर के नक्शे बांधते हैं उसके किसानी के ऊपर, कमबख्त खून खोलता है उसका, करे हूं मां, आप हैरान होंगे एक चीज सुनकर। आपको शायद मालूम है कि मैं पुराने करीम का निजाम माशी जो है उसको पेश करता चला आ रहा हूं। ये माशी निजाम इनके यहाँ की जो काल मास ने अपने यहाँ मुंतहा मुकर्रर किया है ना, जिसके मुतल्लिक कहता है कि हल तो यही है इंसानियत का, लेकिन इस हल पे पहुंचा कैसे जाएगा ये मैं नहीं बता सकता, हमारे बस की बात नहीं, कुरान वहां पहुंचा देता है। मैं वो निजाम पेश करता हूँ, ये उससे बहुत पसंद ही करते हैं। ये आपके यहाँ के निजाम सरमायादारी वालों ने तो मेरी मुखालफत करनी थी, मदद परस गुरु ने भी मुखालफत करनी थी कि इन्हीं के फतवों के सहारे तो निजाम कायम होता है, रुपया पैसा माल दौलत जायदाद जमीन इसके ऊपर कोई हद मुकर्रर करना फतवा है कि शरीयत हक्का के खिलाफ है, तो सीधी बात है इन्होंने तो मेरी मुखालफत करनी थी कि ये किस्म का निजाम लाता है, अकबर जिक्र करता है खुदा का इस जमाने में, ठीक है अंडरस्टैंडेबल काबिल फहम है,
आपको मालूम है कि ये कम्युनिस्ट भी मुखालफत करता है। ये क्यों मुखालफत करता है? ये अपने यहाँ कहता है, लिखता है ये चीज के साथ, इसके अंदर भी आप देखिए वही जरासीम पुरशीदा है, खुदा का जो नाम ये भी लाता है दरमियान। वो हम बैठे हुए अंदर से कहते हैं ये कि अंदर में भी मुलाई हो करे हूं मामला, यानी वो इस निजाम के मुतल्लिक सारे ये मानते हैं कि हक यही है जो ये कह रहा है, वाकई ये आगे ले जाता है, आगे न ले जाए कम से कम हमारा निजाम जो है उस तक तो यकीनन ये पेश करता है, लेकिन क्योंकि ये इसकी सनद में मामला देता है इसलिए ये चीज जो है यही नहीं कि नाकाबले कबूल है, इसकी भी मुखालफत हमें करनी चाहिए। ये है जो कुरान ने ये कहा कि ये जहां जब ये डिकोटमी हो कि एक तरफ तो वो निजाम वो हो कि जो अक्सर खुदा उसके खिलाफ जाए उसके नतायज सामने आए, तो फिर सदका जकात, जकात के माने वो खैरात हो गई 25%, ये आकाम जो है इनकी तलकीन मजहब से होती चली जाए, सवाब कराते चले जाए, मईशत की तरफ जाए तो वो सारा कुछ जितना भी है वो लूट लो, उससे हद बंदी तक भी हराम, उसके बाद खराब सदका जकात वगैरह के अहकाम मजहब की तरफ से आते चले जाए। पूछता है कि कुरान के क्या ये रविश नहीं कि ऐसा तो मैं नूना बे बादल पे ताबे व तक करूंगा बे बाद, और उसके बाद अजीजा ने मन फिर ये जो चीज है कि समाज जजाओ मैं जफर वाले का मिल सुन किल्ला फिजियन फिल हयात दुनिया। अपने यहां जिल्लत याद रखिए, हादसा कोई वाकया हो जाए तो और बात होती है कि दूसरा मोहताज हो जाए किसी दूसरे की मदद का, कुरान इसे ताउन कहता है, इसमें कोई जिल्लत महसूस नहीं कर, खराब जिसे आप कहते हैं उसमें तो दोनों का बेड़ा गर्क होता है, खराब लेने वाला अजीजा ने मन अपने आप को उसके मुकाबले में जलील महसूस करता है, देने वाले के दिल में फखर पैदा हो जाता है, ऊपर का हाथ होता है ना, दोनों नफ्सियाती अमराज के अंदर शिकार हो जाते हैं, खिज़्यन फिल हयात दुनिया, खिज़्यन कहा है कुरान, ज़िल्लत हो जाती है। ये है अज़ीज़ा ने मन वल्ला जीना हम बही मिसरे खून, एक ही आयत उसका एक ही लफ्ज मैं समझता हूं, और कहने की बात तो अभी बाकी रहती है, इसको खत्म किया जाता है, बहरहाल वक्त हो गया, सूरह नहल की आयत 16 हमने ली और इसके बाद फिर आगे हम ये लेंगे जो एतराज होता है कि ये आकाम भी तो कुछ मुतजाद से हैं, इनमें भी तो वो डुअलिटी पाई जाती है, जब तो ये चीज आई फौरन आगे जवाब आ गया, इसे हम आइंदा लेंगे। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस्समीउल अलीम।